एक छोटी सी प्यारी चिड़िया जिसका नाम चीकू है। सुबह का सुंदर सीन, नीला आसमान और हरा भरा पेड़। चिड़िया बहुत भूखी है, उसका पेट खाली है। वो इधर उधर उड़ती है, कभी पेड़ की शाख पर बैठती है, कभी जमीन पर दाना ढूंढती है, लेकिन कहीं भी खाना नहीं मिलता। उसकी आंखों में थकान और उदासी दिखाई देती है। हल्की सी म्यूजिक इमोशनल फील देता है। अचानक हवा के झोंके के साथ कुछ दाने जमीन पर गिरते हैं। चिड़िया खुशी से चहक उठती है और दाने खाने लगती है। अंत में चिड़िया खुश है, सूरज चमक रहा है और मैसेज आता है, मेहनत और उम्मीद कभी बेकार नहीं जाती।